एक जमाना था जब टॉम और जेरी सिर्फ एक दूसरे का पीछा किया करते थे, लेकिन अब 2025 में जेरी बन चुका है डिजिटल स्टार। देखो कैसे मस्ती में डांस कर रहा है, रील बना रहा है और व्यूज आ रहे हैं लाखों में। अब बेचारा टॉम भी वायरल होना चाहता है, लेकिन हर बार कुछ ना कुछ उल्टा हो ही जाता है। एक दिन टॉम ने प्लान बनाया, चुपके से जेरी का मोबाइल चुरा लिया, अब बनेगा सुपरस्टार। लेकिन पासवर्ड था चीज लवर 123। टॉम की शक्ल देखने लायक थी। फिर क्या, जेरी ने टॉम की गिरती हुई वीडियो से बना दिया एक फनी मीम और लिखा मैं गिरा नहीं, स्टाइल मार रहा था। तो दोस्तों, क्या टॉम को मिलना चाहिए एक और चांस या भेज दें उसे मीम जेल में? लाइक करो, सब्सक्राइब दबाओ और कमेंट में बताओ।